अस्सलाम वालेकुम जी। हम आपको अब बताते हैं कि सीलिंग फैन कैसे किया जाता है। सबसे पहले जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है ये डस्टर, पक्कर, स्टार और ये टेप। इसके बाद सीलिंग फैन ओपन करते हैं। ठीक है जी, ये सीलिंग फैन ओपन किया, इसके साथ ये पाइप, इसके बाद फैन डिमर, इसके बाद ये चीज़ थोड़ी खाली करते हैं साथ में। ये थर्माकोल दे देंगे, इसके ऊपर जो है ना फैन रखेंगे तो चलेंगे। ठीक है, ताकि इसके ऊपर नीचे स्क्रैच इसे रख देना। उसके बाद ये इसके मतलब